अस्सलाम वालेकुम। आज मैं अपनी नई वीडियो में आपको ब्राह्मण काऊ दिखाऊंगा जो ऑस्ट्रेलिया से इंपोर्ट कराई गई हैं। इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि भी आपको वो पसंद आएंगी। और उसमें अगर कोई आपको लगे कि ये प्योर नहीं है तो आप मुझे ज़रूर कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। ठीक है, तो इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम जो है हम फिर उसको कोशिश करें कि वो गलती जो है दोबारा ना दोहराई जाए। इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि भी आपको ज़रूर पसंद आएगी। हमारे लिहाज से तो वैसे ये प्योर है, बाकी हर कोई अपना यानी कि जो जानता है यानी कि उसको पता है कि ये प्योर इस तरह होती है, तो वो इंशाल्लाह ज़रूर बताए।